Hi friends, welcome back to my channel Learn Science with Hikma. Before we start our topic, do like and subscribe my channel. So let's get started. 1 minute. We will learn about function of leaf. In previous video, we have learned about parallel venation, reticulate venation, and parts of leaf and other things and stem, and mainly two types. What are they? Simple leaf and compound leaf. If you have not seen, the link is in description. So the topic is function of leaf. What is function of leaf? Leaf performs two main functions for growth and plant survival. Means leaf have two main functions for growth and plant survival. What are they? Transpiration and photosynthesis. This is the two main functions of leaf. So first we will know about transpiration. The picture is given here. I will teach you through the picture. So transpiration, process through which plants excess amount of water. How they absorb amount of water? That means the root absorb the water from soil. Water from soil, the roots absorb and give it to stem, and stem give it to leaf. So this is all process called transpiration. Understood? Means I will teach you once again about transpiration. First, root absorbs water from soil. Water from soil, roots absorb and give it to stem, and stem give it to leaf. These all process called what? Understood? Now, the other function of leaf is photosynthesis. What is photosynthesis? It is defined as the process that helps the leaf to prepare the food. Photosynthesis helps to prepare the food. Means the transpiration process do that. And when stem give it to leaf water, so the leaf prepare the food. And so next point is it occurs in presence of sunlight and green pigment chlorophyll. Means the energy leaf get the energy from sun. Okay, and means ke leaf get the energy from sun rays. Next point is it releases oxygen. The food prepared is stored in different parts of plant. Mean photosynthesis, the leaf released oxygen. Means we give to leaf carbon dioxide, and leaf means plant released oxygen. So we get the oxygen from plant, pure air. Okay, so we have learned about leaf and other things. Next we will begin other topic. What is the topic next? 1 minute. Next we will learn about flower. What is flower? Flower kya hota hai?
हम पहले उसके पार्ट्स के बारे में पढ़ लेंगे, डोंट वरी. आई विल टीच यू थ्रू द पिक्चर, यू विल गेट इट बेटर. ये सो सेपल. सेपल, व्हाट इज द सेपल? लीफ लाइक स्ट्रक्चर. दिस इज अ लीफ लाइक स्ट्रक्चर बट इज नॉट लीफ. इट्स दिस इज कॉल्ड सेपल. It is a leaf-like structure, but this is not a leaf. This is not a leaf. This is a sepal. We have called it sepal. Leaf-like structure of the flower that encloses petals and is responsible for protecting the sepal have the responsibility to protect the flower. So next we will knew about what petals. What are petals? This is a petal. हम जैसे कि जो हम जो पत्ते निकालते हैं, जैसे कि ये प्लांट है, इसके जो फ्लावर है, ये वाला. 1 मिनट रुकिए, मैं इसको नोट कर देती हूँ. हाँ, मैं आपको अभी बताती हूँ. This is a flower. This is petals. We have means आप लोग निकालते हैं. रोज का भी ऐसे ही होता है. हम रोज को रोज के पत्तों को निकालते हैं, तो वे इसको ही petals बोले जाता है. This is called petals. So okay. Next is they might have different colors. They have different colors like pink. This is a pink. This is what? This is hibiscus flower. They have might different colors like pink, red, or blue. Anything else? Colorful parts. They have colorful parts. If the petal is what pink, so the sepal, the stigma, this is or called, this is not pink. They have different colors like green, green sepal and ovule, and stigma have different color. What? Yellow. Okay, next we will this. Okay, I copy it. So stamen male gametophyte. Okay, so each stamen consists of anther and filament. अब जो stamen होता है, what is stamen? I will explain you. Don't worry. Okay. Stamen is main male. This male. This is the stamen is male part of flower. Means के stamen the pollen producing part of flower, usually with a cylinder. So means each stamen. Then you have understood that? Okay. So consist of anther and filament. आप means जो stamen का मतलब है, जो pollen है. मैं आपको pollen भी बताती हूँ क्या होता है. मैं आपको stamen को भी explain करी. Don't worry about it. मैं पूरा आपको detail में पढ़ाऊँगी. अगर आपको कोई doubt हो तो मैं आपको सॉल्व कर दूंगी. डोंट वरी. ओके, तो स्टैमिन वो क्या होता है? द पॉलन प्रोड्यूसिंग पार्ट ऑफ फ्लावर. वो पॉलन जो है पार्ट ऑफ फ्लावर, फ्लावर है ये, है फ्लावर ये पॉलन. पॉलन क्या होता है? ये. और जो एंथर होता है, जो मैंने जो ये है ना ब्लैक कलर में, ये. मैं दूसरा कलर लेती हूँ, आपको समझेगा नहीं इसीलिए. ओके, डोंट वरी.
मैं येलो ले लेती हूँ या फिर रेड. ओके ओके. सो मैंने जो एंथर भी आपको पता होना चाहिए, ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है. तो सर 1 मिनट. ओके सो एंथर क्या होता है, जो मैंने जो ब्लैक कलर में जो हाईलाइट किया है ना उसको एंथर बोला जाता है. ये ओके. सो द पॉलन प्रोड्यूसिंग पार्ट ऑफ फ्लावर, ये फ्लावर का पार्ट है. क्या पॉलन, पॉलन क्या होता है, ये जो बताया जा रहा है ऐसे, इसको पॉलन कहा जाता है. ये भी एक पार्ट ऑफ फ्लावर है, यूजुअली विद अ सिलेंडर. सो समझे आपको, ये पॉलन होता है, वो ईच स्टैमिन कंसिस्ट ऑफ एंथर एंड फिलामेंट. जो स्टैमिन होता है कंसिस्ट क्या करता है, वो कंसिस्ट ऑफ एंथर. समझा आपको. इट इज ऑल्सो कॉल्ड मेल, इट इज कॉल्ड एज मेल रिप्रोड्यूस लाइफ पार्ट ऑफ प्लांट. मीन्स के उसको कहला जाता है, क्या कहला जाता है, मेल रिप्रोड्यूस लाइफ ऑफ प्लांट. मीन्स के क्या जो मेल गैमेटोफिल है, मेल गैमेटोफिल, गैमेटोफिल क्या है, ये है, ये पूरा है, ये बताती हूँ मैं आपको, डोंट वरी. ये जो हमारा ये जो है ये इम्पोर्टेंट रहता है, हर एक फ्लावर में रहता है, बट वो अंदर रहता है, हमें ऐसे बाहर नहीं दिखता, बट वो हिबिस्कस में दिखता है. तो इसको क्या बोला जाता है, क्या बोला जाता है आपको पता है, मेल रिप्रोड्यूस, इसको ऐसे बोला जाता है, कॉल्ड एज मेल रिप्रोड्यूस लाइव पार्ट ऑफ प्लांट. समझ में आया आपको, इतना ही बोला है. अब एंथर प्रोसेस पॉलन ग्रेन्स, अब पॉलन ग्रेन्स क्या होते हैं आपको पता है, नहीं तो मैं आपको समझाती हूँ. ओके सो पॉलन ग्रेन्स, एंथर जो है, ये एंथर है जो मैंने हाईलाइट पहले से किया हुआ है ब्लैक कलर में, ये देखिए इस तरह. हाँ तो अब पॉलन ग्रेन्स क्या होते हैं, ये जो अंदर के आपको ये ऐसे दिख रहा है ना, ये ऐसे ऐसे करके पॉलन ग्रेन्स बोला जाता है उसको. तो एंथर प्रोसेस करता है पॉलन ग्रेन्स, समझा आपको. सो अब हम नेक्स्ट देखेंगे, हम इसको छोटा कर लेते, स्मॉल कर लेते, वी हैव टू स्मॉल इट. ओके सो हाँ 1 मिनट. अब हम देखेंगे पिस्टल, पिस्टल क्या होता है और फीमेल. अब पहले हमने क्या देखा था, मेल गैमेटोफिल, अब देखेंगे हम क्या देखेंगे, फीमेल गैमेटोफिल. सॉरी फॉर दैट, अब हम फोकस करेंगे. हाँ अब मैं क्या बोलना चाह रही थी कि पहले हमने मेल के बारे में पढ़ा, मेल गैमेटोफिल, अब हम पढ़ेंगे फीमेल गैमेटोफिल के बारे में. अब इनर मोस्ट पार्ट ऑफ फ्लावर टिपिकली कॉन्सिस्टली ऑफ स्टिग्मा स्टाइल एंड ओवरी. अब हम स्टिग्मा स्टाइल एंड ओवरी के बारे में पढ़ेंगे. स्टिग्मा क्या होता है, मैंने आपको पहले बताया, ये ऊपर का साइड, ये जो हम इतना ऊपर का साइड देखते हैं ना, एक मिनट, जो हम इतना ऊपर का साइड देखते हैं ना, इतना ही ये येलो कलर है, इतना ही उसको क्या बोलते हैं, स्टिग्मा. क्या बोलते हैं, स्टिग्मा. तो जो इनर का होता है, मैंने बोला है ना इनर मोस्ट पार्ट, ये इनर ही बताया जाता है मोस्ट पार्ट ऑफ फ्लावर. ये फ्लावर है और ये इनर पार्ट है, क्या है इनर पार्ट, स्टिग्मा स्टाइल ओवरी, ये सब. ओके सो 1 मिनट. हाँ ठीक है. हाँ तो मैंने स्टिग्मा के बारे में पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे स्टाइल के बारे में. अब स्टाइल क्या होता है, अब ये जो हमारे को ग्रीन में दिख रही है ना, ये ऐसी लाइन जा रही है, ये मैं बहुत ही थिक कर देती हूँ, सॉरी थिक नहीं, साइज में बहुत ज़्यादा छोटा कर देती हूँ, अब ठीक रहेगा. अब इसको पहले रॉन्ग कर देती हूँ, उसके बाद अब देखिए, जो मैंने आपको बताया ये ग्रीन, मैंने जो मार्क किया, ये ग्रीन लाइन जा रही है,
और ये ग्रीन लाइन दिख रहा है आपको, जैसे ग्रीन लाइन ये वाली है, आप देखिए क्लियरली, हाँ अब दिख रहा है ग्रीन लाइन जा रही है। ये नीचे का पार्ट नहीं बोल रही हूँ मैं, ये ग्रीन वाला पार्ट नहीं बोल रही हूँ मैं, ये वाला पार्ट बोल रही हूँ, ये वाला। ओके सो इसको क्या बोला जाता है, क्या बोला जाता है, स्टाइल। ओके स्टाइल बोला जाता है। और ओवरी क्या होता है आपको पता है, ओवरी क्या होता है, ओवरी पार्ट है एक, ओवरी मैं बताती हूँ, डोंट वरी अबाउट इट। जो ओवरी का मतलब क्या होता है, वो एक क्या है, एक फंक्शन है, हम उसके बारे में पढ़ेंगे। हाँ इसका मतलब, फर्स्ट पॉइंट का मतलब क्या है, जो इनर, ये जो मैंने पढ़ा है ना स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी, ये पूरा प्रोसेस और ये पार्ट, ये सब इनर के हैं, इनर फ्लावर के हैं पार्ट। तो अब हम देखेंगे दूसरा, स्टिग्मा क्या होता है। अब स्टिग्मा, इट रिसीव पॉलन ग्रेन, ये मैंने आपको बोला ना पॉलन ग्रेन, ये जो आता है उसको बोलते हैं पॉलन ग्रेन, वो रिसीव करता है पॉलन ग्रेन। और जो स्टाइल क्या होता है, लॉन्ग स्टिकी पार्ट ऑफ अटैच टू स्टिग्मी, स्टिग्मी एंड ओवरी। क्या होता है ओवरी, आपको बताती हूँ, डोंट वरी अबाउट इट, लॉन्ग स्टिकी पार्ट ऑफ स्टिग्मा एंड ओवरी। तो स्टाइल का मतलब क्या है, जो जो ये स्टैंड, ये जो बड़ी सी ये दिख रही है ना लाइन, देखिए मैं फिर से बता, ये जो बड़ी सी ग्रीन लाइन दिख रही है ना, ये स्टिकी बहुत होती है और वो अटैच होती है स्टिग्मा को, दिख रहा है वो अंदर है ना, तो वो अटैच होती है स्टिग्मा को और ओवरी को। स्टाइल मैंने जो ग्रीन का बताया ना, ग्रीन तो उसको बोलते हैं स्टाइल, और वो अटैच होती है स्टिग्मा और किससे, ओवरी से। अब ओवरी क्या होता है, स्वॉलन बेस्ड पार्ट विच कंटेन्स ओवल्स। इसका मतलब क्या है, जो स्वॉलो करता है पार्ट ऑफ वेज कंटेन्स, ये क्या है, ये ओविल है, ओ किसका कैसे प्रोनाउंस है, ओव्यूल, ओव्यूल आई थिंक। सो वो क्या करता है, स्वॉलो करता है वो पार्ट, जो बेस है पार्ट, तो उसको स्वॉलो करता है और कंटेंट्स को रिलीज करता है कंटेंट। अब हम इतना ही पढ़ेंगे। ओके सो मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको ये अच्छी लगी है वीडियो तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय।